हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कफ और कोल्ड से छुटकारा पाने का एक बहुत ही स्वादिष्ट उपाय। जी हाँ दोस्तों, स्वादिष्ट उपाय, क्योंकि इसमें हम एक संतरे की मदद से कफ और कोल्ड से छुटकारा पाएंगे। पर कैसे, यह जानने के लिए आप वीडियो को देखते रहिए। और अगर इस तरह की घरेलू जानकारियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो सबसे पहले इसके लिए हमें चाहिए एक संतरा। अब हम एक बाउल लेंगे, एक कटोरा लेंगे और उसमें 1 चम्मच सेंधा नमक डालेंगे और फिर इसे पानी से भर देंगे। इसमें अब संतरा डुबो दीजिए और 20 मिनट के लिए इसे छोड़ दीजिए। चलिए 20 मिनट हो गए हैं। अब हम संतरे को निकाल लेते हैं। अब इसका मुंह इस तरह से काट लेते हैं। अब हम इसमें कांटे की सहायता से कुछ छेद करेंगे और इसमें सेंधा नमक डालेंगे इस तरह से। अब जो संतरे का पोर्शन हमने काटा था उसको हम वापस इस पर लगा देंगे और एक टूथपिक की सहायता से इसको हम बंद कर देते हैं। अब हम इस संतरे को स्टीम कर लेते हैं, यानी भाप में पका लेते हैं। मैं स्टीमर में कर रही हूँ। आप चाहें तो गैस पर किसी भी कढ़ाई या कुकर में बहुत ही आराम से संतरे को स्टीम कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह से यह संतरा स्टीम हो गया है। सर्दी जुकाम या कफ की परेशानी होने पर आप इसे गरम गरम खाएं। इसके रस को भी पिए और इस संतरे को पूरा खा लें। ऐसा 3 या 4 बार करने से ही आपको कफ की परेशानी में बहुत आराम मिलेगा। यह बात तो हम सभी जानते हैं कि संतरे में विटामिन सी होता है, जो कि सर्दी, जुकाम और कफ की समस्या में बहुत फायदा करता है। साथ ही संतरे के छिलके में बहुत से गुण पाए जाते हैं जो सर्दी जुकाम में फायदा करते हैं। संतरे को इस तरह से स्टीम करने से इसके छिलके के सारे गुण संतरे के अंदर चले जाते हैं। तो संतरे को इस तरह से खाने से ये बहुत ही जल्द आपको कफ और कोल्ड से आराम दिलाएगा। चाहे बच्चा हो या बड़ा, सभी इस नुस्खे का लाभ उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ हमें बताइएगा कि आपको हमारा ऑरेंज का ये नुस्खा कैसा लगा और अपने फीडबैक हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा। हेल्दी, फिट और स्ट्रॉन्ग बने रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। सी यू सून।